here I'm asking coward Arnab Goswami questions about his journalism, and he's doing exactly what I expected him to do. Is being a coward. He is in police custody. इस तरह का भाषा बोलने वाले व्यक्ति और उस जैसे लोगों का दिन रात समर्थन करते हैं आप। हर बार कुणाल कामरा के क्रू की बात मानी। डर के कारण सिस्टम के भीतर से आने वाली आवाज थम जाती है, मगर गांधी का ईमान एक पायलट में लौट आता है। कॉमेडियन कुणाल कामरा हाल फिलहाल में सुर्खियों में बने हुए हैं। कुणाल पर इंडिगो, एयर इंडिया, कोवेयर और स्पाइसजेट ने अपने विमानों के जरिए यात्रा करने पर रोक लगा दी है। कुणाल पर पत्रकार अर्नब गोस्वामी को परेशान करने का आरोप लगाया गया है। कुणाल ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट की है जिसमें वो अर्नब से सवाल करते दिखाई दे रहे हैं और अर्नब चुप बैठे हैं। Here I'm asking coward Arnab Goswami questions about his journalism, and he is doing exactly what I expected him to do. Is being a coward. First he called me mentally unstable, and now he's saying I'm watching something. He's not ready to answer my question, viewers. Viewers today want to know if Arnab is a coward or a nationalist. Arnab, this is for national interest. I am part of the Tukre narrative. You should deflate me. You should take enemies of the state down. You should make sure that the country is in safe hands of Narendra Modi. You should fight against dynasts like Rahul Gandhi, who I support on 10th Tughlaq Lane. Arnab, you should have a reply, Arnab. Arnab, are you a coward or are you a journalist? Are you a coward or are you a journalist or a nationalist? Who are you, Arnab? Who are you? Tell me, Arnab. Tell me, I'm here waiting for answer. You will have no answers. As I expected, your cowardice has got the better of you. I wanted to have a conversation with you politely, but you do not deserve my politeness. You know, you do not deserve my politeness. And this is not for you. This is for Rohit Vemula's mother, whose caste you are discussing on your fucking show. I know this is not allowed, it's fine. It's fine if it's not allowed. I'll go to jail for this. But this is for Rohit's mother. And go fucking find time and read that 10-page suicide letter that Rohit wrote, so that you have some emotion or some heart, or you just become human. Just become human. Do that in your free time, you nationalist. कुणाल अर्नब से उसी लहजे में सवाल कर रहे हैं जिसमें अर्नब अक्सर अपने शो में करते दिखाई देते हैं। अर्नब रिपब्लिक टीवी पर अक्सर मोदी सरकार की नीतियों का समर्थन करते हैं और विपक्ष पर चीखते हुए दिखाई देते हैं। Where were you when Muslim clerics issued orders asking minorities to pick up arms? Where are you on any of these issues? How come you are never there on these issues? Are you taking order? No. Where are you on these issues? You Hi, Arnab. So you started your what aboutery again, have you? Then I will also ask you. Yes, okay. I'm not going to answer any of your what abouteries. Please address the issue at hand. And you're not going to succeed. I want you to tell me, where were you when Ayub Pandit was lynched? Where were you when Ayub Pandit was lynched? Where were you when Zaira Wasim was targeted by Muslim fanatics? Where were you? Where were you when a man was murdered for saying Jai Shri Ram? देखिए किस तरह की भाषा यूज करे। This is the Sharjeel Shaheen plot. अगर हमारी शर्तों पर नहीं खड़े हो सकते तो हमदर्द नहीं रहो। So the whole Muslim non-Muslim divide. Where is Sharjeel Imam? He is in police custody. इस तरह का भाषा बोलने वाले व्यक्ति और उस जैसे लोगों का दिन रात समर्थन करते हैं आप। Firoz, wait. Firoz ji, wait. Kausif, I'm coming to you, but I'm making an intervention. You will speak, but after my intervention. Hold on. Sambit, don't go. 1 minute. Firoz, wait. Firoz ji, wait. Firoz ji, wait. Wait. Sir, wait. Now you listen to me. Valid point of view. Kausif. Stop it, both of you. Don't do this to me. वैसे बात करें कुणाल की, तो वो सबसे पहले अपने शो शटअप या कुणाल से लोगों की नजर में आई। इससे पहले कुणाल ने साल 2017 में यूट्यूब पर इंटरव्यू करना शुरू किया था। कुणाल ने इस दौरान कई इंटरव्यू किए और चर्चा का विषय बन गए। कुणाल ने उस वक्त रवीश कुमार, असुद्दीन ओवैसी, कन्हैया कुमार, उमर खालिद, शैला रशीद, जिग्नेश मेणवाणी, अरविंद केजरीवाल, जावेद अख्तर और प्रियंका चतुर्वेदी सहित कई लोगों का इंटरव्यू किया था। गौरतलब है कि कुणाल सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं।
वहीं उनके कई सोशल मीडिया पोस्ट विवादों में भी आ जाते हैं। वहीं हाल ही में कुणाल ने विमान कंपनियों द्वारा बैन करने को लेकर भी पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए ट्वीट किया था और लिखा था, मोदी जी क्या मैं पैदल चल सकता हूँ, यह उस पर भी बैन है। इंडिगो एयरलाइन द्वारा बैन किए जाने के बाद इस सारे विवाद पर केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी ने भी ट्वीट किया, जिसमें बाकी एयरलाइन कंपनी को वह सलाह देते नजर आए। आइए आपको दिखाते हैं कि फ्लाइट के पायलट जिसमें कुणाल और अर्नब सफर कर रहे थे वो क्या कहते हैं। डर के कारण सिस्टम के भीतर से आने वाली आवाज थम जाती है, मगर गांधी का ईमान एक पायलट में लौट आता है जो इस विमान को उड़ा रहा था, कैप्टन रोहित मटेठी। उनसे झूठ बर्दाश्त नहीं हुआ, कैप्टन ने एक मेल कर दिया और बता दिया कि कुणाल ने कतई बदतमीजी नहीं की थी। लंबे ईमेल में कैप्टन रोहित ने पूरी कहानी का पक्ष रखा है। जब स्टाफ ने कामरा से बैठने के लिए कहा तो कामरा ने माफी मांगी और सीट पर बैठ गया। कुणाल का बर्ताव स्वीकार करने लायक नहीं था, मगर हर बार कुणाल कामरा के क्रू की बात मानी। उस समय के लिए उसका व्यवहार लेवल 1 के अनुसार था। ये तीन तरह की कैटेगरी होती है, लेवल 1, 2, 3। पर उसने तुरंत क्रू की बात भी मान ली, कभी भी रेड वार्निंग कार्ड नहीं दिया गया, इसलिए उसे लेवल 1 के अपराध में शामिल नहीं किया जा सकता है। स्थिति उसके बाद सामान्य हो गई। आपको बताते हैं कि एयरलाइन के किसी को बैन करने का नियम क्या है। 2017 में सरकार ने फ्लाइट में हंगामा करने वाले यात्रियों पर प्रतिबंध लगाने के नियम तय किए थे। इसके मुताबिक अगर कोई एयरलाइन यात्री पर ट्रैवल बैन लगाती है तो दूसरी एयरलाइन भी ऐसा करने के लिए बाध्य नहीं है। बुरे बर्ताव के लिए नो फ्लाई लिस्ट की 3 कैटेगरी है। पहली कैटेगरी में धमकी भरे इशारे, शाब्दिक शोषण जैसे शांति तोड़ने वाले बर्ताव को रखा गया है। इसमें दोषी पाए जाने पर यात्री पर 3 महीने तक का बैन लगाया जा सकता है। दूसरी कैटेगरी में शारीरिक शोषण जैसे धक्का देना, पैर मारना, जकड़ लेना, यौन शोषण या गलत तरीके से छूना शामिल है। ऐसा करने पर यात्री पर 6 महीने तक बैन लगाया जा सकता है। तीसरी कैटेगरी में ऐसे बर्ताव को शामिल किया गया है जिससे केबिन स्टाफ की जान को खतरा पैदा होता है। इसमें 2 साल या इससे ज्यादा वक्त का बैन लगाया जा सकता है। न्यूज एंकर पहले अपने शो में जनता से तीखे सवाल करते हैं जो उन्हें सत्ता से करने चाहिए, और जब सत्ता से सवाल करने की बारी आती है तो वे उसकी बजाय सत्ताधारियों के समर्थन में आ जाते हैं। जनता का विरोध कोदी मीडिया के प्रति काफी बढ़ चुका है। अब जनता खुद सीधे सत्ता से सवाल करने लगी है। हाल ही में गोदी मीडिया के न्यूज एंकर शाहीन बाग गए तो उन्हें जनता के विरोध का सामना भी करना पड़ा था। पूरे देश को आपने ये जरूर दिखा दिया है, पूरे देश को आपने ये दिखा दिया है कि यहाँ क्या हो रहा है, कैसे इस पूरे स्टैंड को बंद करके रखा हुआ है महीनों से, कैसे करोड़ों लोगों की परेशान, जहाँ परेशानी हो रही है और हम से बात करने के लिए आए हैं, उनके लिए बात करने के लिए तैयार नहीं है। और सब कुछ तिरंगे के नाम पर, सब कुछ संविधान के नाम पर, महात्मा गांधी की तस्वीर लगाकर, बीआर अम्बेडकर की तस्वीर लगाकर, सब उसके नाम पर हो रहा है। और सुधीर, मुझे बहुत आश्चर्य है इस बात का कि लोकतंत्र को बचाने की बात यहाँ पर हो रही है, तो लोकतंत्र का जो सबसे बड़ा सवाल है विचार हो, विमर्श हो, बातचीत हो, उस बातचीत से ये तमाम लोग क्यों घबराते हैं, क्यों एक इलाके को बंधक बनाकर रखा गया है, क्यों इस इलाके में पुलिस तक नहीं जा पाती है, क्यों ये इलाका पूरे देश से घटता जा रहा है, और क्यों शहर शहर इस थॉट प्रोसेस को आगे बढ़ाकर नए शाहीन बागों को जन्म दिया जा रहा है। आपको कह रहा था अब यहाँ पर राष्ट्रगान गाना शुरू कर दिया, ये पीछे से मैसेज आ रहा है सर। शोभा नहीं देता। जो लोग मार्च मेरे साथी लोग साइड पे चले, इनको छोड़ दे, इनको छोड़ दे, आप लोग क्यों समझ रहे पीछे, समझो ना यार। आप लोग सुनो, ये लोग यही चाहता है कि ये लोग आए और आप लोग गोदी मीडिया को बैन करें। नहीं, आपसे मुझे कोई बात
नहीं करनी, मेरा कंसेंट आप सुनिए, मेरा कंसेंट नहीं है, मुझे आपसे नहीं बात करना है, नो कंसेंट, आई डोंट वांट टू टॉक टू यू, प्लीज। सब लोग सर क्यों कर रहे हैं, मैं सबको बोल रही हूँ। हम उम्मीद ही कर सकते हैं कि मेनस्ट्रीम मीडिया जनता के सवालों का जवाब देगी और सत्ता से जनता के मुद्दों पर सवाल करने का काम शुरू करेगी, ना कि विपक्ष से। पंजाब टुडे रिपोर्ट। इफ यू लाइक आवर चैनल प्लीज सब्सक्राइब एंड टू गेट नोटिफिकेशंस अबाउट न्यूज़ प्लीज क्लिक द बेल आइकन।